एडमैकेनिक्स की दुनिया में आपका स्वागत है। जैसे कि आपने हमारी पहली वीडियो में देखा था, हमने अपनी इंक्लाइंड रोलर कन्वेयर को असेंबल्ड कंडीशन में दिखाया था। आज हम आपको इस मशीन को रनिंग मोड में दिखाएंगे और खुद देखिए इसका स्मूथ और एफिशिएंट परफॉर्मेंस। कैसे इसे असेंबल किया गया, क्या क्या प्रोसेसेस रहे और किस किस चैलेंज का सामना करना पड़ा। अगर आप इन सभी चीजों की पूरी जानकारी चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हम हमेशा आपके लिए लाते हैं कुछ नया, इंफॉर्मेटिव और टेक्नोलॉजी से भरा कंटेंट। मिलते हैं अगले वीडियो में।